नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टेक्नो किंग आसू में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं OnePlus Nord 3 5G के बारे में। और दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि आप लोग भी जब अपने मोबाइल की स्क्रीन पर टच करते हैं तो साउंड नहीं आ पा रहा है, वो कैसे आएगा यही जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करके उसे ऑल पर सेट कर ले, ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही टेक वीडियो इस चैनल पर लाते रहता हूं, तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सीधे टॉपिक पर आते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप लोग को करना क्या होगा, फर्स्ट एंड फॉर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। देन आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है। अब आपको वहां पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाला एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप कुछ इस तरीके के पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे स्क्रॉल करके चले जाना है। अब आपको वहाँ पर हैप्टिक्स एंड टोन्स का ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे साउंड सिस्टम के जो ऑप्शन हैं वो देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर सबसे नीचे की ओर टच साउंड का ऑप्शन शो हो रहा होगा। अगर आपके फ़ोन में भी ये अभी तक के इनेबल नहीं है, मतलब आप टच करेंगे फ़ोन में कहीं पे भी तो साउंड नहीं आ पा रहा होगा, जैसे ही आप इसे इनेबल कर देंगे आप देख पाएंगे कि कहीं पर भी आप अगर फ़ोन को टच कर रहे हैं तो एक साउंड आ रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग भी इसका जो टच साउंड है इसे इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।